आलू दे दो। 2200 बकरी बकरी का तो नहीं है ना। और दोबारा ढूंढती भी खुदा की कसम से मैं लेती हूँ बस से फर्स्ट टाइम में यहाँ दोबारा ढूंढती भी आओगी 2200 मैं नहीं मैं मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक ठाक हैं और खैरियत से हैं। तो व्यूवर, आज मैं नई रेसिपी एक लेकर आई हूँ जो अलग ही है। आलू गोश्त का जो सालन होता है वो एक अलग किस्म का है, वो जो है वो बनता है। तो मैं आपके लिए ये रेसिपी लेकर आई हूँ। तो ये आप देखिएगा, ये मेरे पास आधा किलो मटन है, ठीक है। ये आधा किलो मटन है मेरे पास, और ये 3 प्याज मैंने ली, इसको लाल कर लिया। ये आधा टमाटर है मेरे पास, टमाटर है आधा, ठीक है। उसके बाद ये आधी चम्मच मेरे पास ये मिर्च है कुटी हुई, और आधी चम्मच ये लाल मिर्च है क्योंकि हरी भी डलेगी। 1 चम्मच नमक है, 1 चम्मच पिसा हुआ धनिया, और क्वार्टर ये टीस्पून जो है वो हल्दी का है। अच्छा, यहाँ आ जाए तो ये 2 तेज़ पत्ते हैं, 1 चम्मच ये सफ़ेद ज़ीरा है, 2 दालचीनी के ये छोटे टुकड़े हैं, और 8-10 ये इलायचियाँ, ये अपना काली मिर्च हैं, 4 छोटी इलायचियाँ और 2 बड़ी इलायचियाँ मेरे पास, ये देख लें आप, ठीक है ना। इसको हम पीस लेंगे। अभी प्याज लाल करके मैंने निकाल ली है, ये आपके सामने ही है, और इसको मैं बाद में डालूँगी, दही भी डलेगा तो मैं आपको फिर बताऊँगी। अभी फ़िलहाल हम गोश्त लाल करेंगे, ठीक है। बिस्मिल्लाह। जिसमें मैंने प्याज डाल किए उसी घी में या ऑयल में, जिसमें आपको पसंद हो तो हम उसमें आप लोग बनाइएगा। हम लोग ये ऑयल में बना रहे हैं। हम इसको अच्छी तरीके से इसको लाल करेंगे, ठीक है ना। गोश्त को हमने लाल करना है। ये आप देख सकते हैं, ये लाल हो रहे हैं यहाँ पे। अब इसी में मैं ऐड कर दूँगी लहसुन अदरक, ताकि वो भी हमारा साथ साथ हो जाए। ये भर के हमारा 1 चम्मच है। बहुत ही मज़ेदार ये व्यूवर सालन बनेगा, और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। यही आप लोगों का प्यार है, जब आप हमारी वीडियो देखते हैं और हमें लाइक करते हैं। ये गोश्त लाल हो तो मैं आपको बताती हूँ। जब तक मैं ये जो मसाले मैंने आपको बताए थे, गरम मसाले, ये मैं इसको पीस लेती हूँ।
चिकन में बनाते हैं, बीफ में बनाते हैं, मटन में बनाते हैं। चिकन जिस तरह से बनाते हैं, ऑलिव चीज बनाते प्याज टमाटर और इसमें से मैं डालूंगी और इसको हैंड ब्लेंडर कर दूंगी। प्याज को भी और इसको भी। तो मैं आपको करके बताती हूँ। अच्छा व्यूअर्स, ये हमने जो है वो पीस लिया, ठीक है ना। ये आपके सामने है और मैं इसमें डाल रही हूँ आधा जो टमाटर लिया था, दही थी और प्याज, ठीक है ना। तो मैं इसमें से अच्छी तरह से निकाल लूँगी। अच्छी तरह से मैं इस जार में से भी इसको जो है वो सारा निकाल लूँगी, क्योंकि बहुत चिपका हुआ है। ठीक है, हमने अच्छी तरह से इसमें से जार में से निकाल लिया। और ये देखिए अब इसमें मैं ये देखिए, क्योंकि अभी दही भी पानी अपना वो छोड़ती है, रिलीज़ करती है पानी, तो हमने भी आधा मग डाल दिया। तो थोड़ा सा मैं और डालूँगी और चूल्हा कर दूँगी तेज़ और इसको देंगे हम प्रेशर।
देखिए हमारा ये 1 मग पानी का चला गया। ये प्रेशर कुकर जो है, तो ये प्रेशर कुकर हो गया बंद हमारा, ठीक है ना। अब मैं इसको 10 मिनट के लिए व्यूअर्स मैं इसको रखूँगी। सिर्फ 10 मिनट के लिए मैं इसको रखूँगी। ये 15 मिनट बाद हमने व्यूअर्स ये देखें हमने प्रेशर कुकर अपना खोल लिया था, ठीक है। अब ये मैं कर रही हूँ इसकी भुनाई, और भुनाई के साथ साथ माशाल्लाह हमारा गोश्त भी साइड गल गया। तो ये मैं आलू मैंने तकरीबन जो है वो 1.5 पाव लिए, तो 1.5 पाव ये आलू है मेरे, तो मैं आलू में डालती हूँ, मैं आपको बता। अच्छा व्यूअर्स साथ में मैं ये आलू, ठीक है ना, बड़े बड़े मैंने पीस किए हुए आलू के, ये देखिए। और ये नए वाले आलू हैं, ये बहुत जल्दी हो जाते हैं। तो इसमें मैं हरी मिर्चें भी डालूँगी, लेकिन अभी थोड़ा सा ये भुनाई कर लें, फिर इसमें हम हरी मिर्चें भी डालेंगे। अच्छा व्यूअर्स ये देखें, ये मैं आलू डाल के मैंने भुनाई की है इसकी 2-3 मिनट, ये आप देख सकते हैं। माशाल्लाह हमारा गोश्त वोश्त गल गया है, और मसाला भी हम भूनते रहे पहले भी। अब मैं इसके साथ साथ जो है ना ये 4-5 हरी मिर्चें डाल दूँगी। कुछ तो ये तेज़ है और ये तेज़ नहीं होती, सिर्फ इसका फ्लेवर आता है, ठीक है ना। आलू भी माशाल्लाह आजकल वो जो छिलके उतारते हैं, छिलके नहीं उतारते, सिर्फ रचना पड़ता है, आलू भी वो वाले हैं। अब इसकी भुनाई अच्छी सी करेंगे हम। तो आप मुझे पानी देना, फिर मैं पानी। चला हमारा जो मसाला गोश्त, ठीक है ना, ये हो गया। अब मैं इसमें डालूँगी पानी। अब आपको जितनी भी ग्रेवी चाहिए, आपने जिस तरह से भी खाना है, रोटियों से, चावल से, तंदूर की रोटियों से, आपने उतनी ही इसका जो है वो ग्रेवी रखनी है, ठीक है ना। तो हमें जितनी ज़रूरत होगी हम आपको बताएंगे। अभी आलू भी हमारे ये गलेंगे, तो ये मैं डाल देती हूँ। और इसी का प्रेशर कुकर का जो ये ढक्कन है व्यूअर्स, ये मैं लगा के ऐसे ही लगा देती हूँ, यहाँ पे ऐसे ही रख देती हूँ, ठीक है ना। तो फिर मिलते हैं 15-20 मिनट बाद। अच्छा व्यूअर्स ये देखें, मैं इसमें ये 1/4 चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला डाल रही हूँ, और मैं आपको डिश में निकाल के दिखाती हूँ। अच्छा व्यूअर्स ये देखिए माशाल्लाह हमारा आलू गोश्त बन के तैयार है, वो भी न्यू स्टाइल का। और आप हमारे तरीके से बनाइएगा और खाइएगा, और आप हमारे स्टाइल से बनाइएगा और खाइएगा, ठीक है ना। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर कीजिएगा, ताकि आगे भी हमारी वीडियो पहुंच सकें। तो जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। तो चलती हूँ, सीमा गुल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।